मेरे बच्चे कर्ज से परेशान हो, पैसा नहीं आ रहा है, कोई साथ नहीं दे रहा है, तो आज एक मंत्र बता रही हूँ, पैसे की बारिश होगी मंत्र है। भैरव जी का मंत्र जानने से पहले बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पैसा आपकी कुंडली में नहीं लिखा है, फिर भी पैसा को आना होगा बेटा। बहुत पावरफुल भैरव जी का मंत्र है मेरे बच्चे। तुम्हारी माँ मैं बोल रही हूँ, विश्वास हो तभी यह कार्य करना, नहीं तो छोड़कर चले जाओ। वीडियो द्वारा बता रही हूँ, मंत्र के लिए वीडियो में दिए गए नंबर पर संपर्क करें। ओम भैरवाय नमः।